आप एक कॉर्नर बेट ते आ गए तो अज आप बेच के आवेंगे JCB। लै बी JCB लिया लै भी अपनी ट्राली पैन लग गई। लै भी तो JCB रख ली तू JCB रख ले पूरी सही रख ली। लै दोस्तों अपनी JCB लोड होगी। ट्रैक्टर हौली जाते हौली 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 करते बई चढ़ाई वो आ गई रोड बई छड़ दे बई और ड्राइवर ने फड़ लिया। लै दोस्तों अपनी JCB देखो किमें उतारूगा ड्राइवर उतारती JCB तो आप संद भी लैके जाने ने 2 JCB के वटे। लै दोस्तों अपने वो ट्रैक्टर लैके जाना है उत्थे ले जा बई आ JCB अपने इन्होंने बेचती अपने वो ट्रैक्टर ले लिया उन्होंने तो रख लिया बिच। लै चल बई छेड़ते ऐन और ट्रैक्टर ने ट्राली कटती छाल मार गया थी ट्राली वो ट्रैक्टर भी उतर गया अपना। चल भी छेड़ दीवार तो रख ली थी अपने ट्रैक्टर ज़्यादा ना भी हाँ छाल जी चुका ट्रैक्टर जाता है। चल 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 छेड़ते ले दोस्तों घरे पहुँच के जो वीडियो बढ़िया लगी तो लाइक कर दे अपने चैनल को सब्सक्राइब। बाय बाय।